यस, चेक किया आपने। चलिए तो आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। टुडे वी हैव सम मोर क्वेश्चन, बट बिफोर स्टार्टिंग द सेशन लेट मी टेल यू, यस्टरडे वी हैव कंडक्टेड द वीकली मॉक टेस्ट ऑन यूनिट 3। नाउ फॉर द नेक्स्ट वीक वी विल हैव द वीकली मॉक टेस्ट ऑन यूनिट नंबर 7, दैट इज डेटा स्ट्रक्चर, and unit number 10, that will be AI. So please must prepare these two unit for the mock test next Sunday at 7 p.m. then this is the mock test. We are also conducting practice session on most repeated MCQs. There is a minor change from the Wednesday. I am going to conduct this session at 12 p.m. ठीक है, तो एक थोड़ा सा टाइमिंग का चेंज मैं यहाँ पर कर रही हूँ। आई विल टेक इट एट 12 p.m. इंस्टेड ऑफ 11 a.m. है ना, तो आप भी इन्फॉर्म रहिए और अपने फ्रेंड्स को भी इन्फॉर्म कर दीजिए कि जो टाइमिंग है वो थोड़ा सा चेंज हो गया है। एंड नाउ आई विल टेक एट 12 p.m. ओके, सो I will take it at 12 p.m. So instead of 11 a.m. we will conduct it at 12 p.m. Now this course I have launched for you. This is the complete recorded course where you can prepare for your June 2024 examination. So here you will get all the complete session on that will be theory session will be there. Practice session will be there. In practice session, you will get topic wise practice, NET previous year question, GATE previous year question, and rank booster mock test series is there. So validity, it will be of 3 months. ये जो validity होगी ये 3 months की validity है आपकी, and you can enroll for the 3 months in just ₹1,999, and it is the limited period offer. So avail it if you are preparing for your June examination. And yes, from 1st of May, I am also going to start your rank booster mock test series where I will conduct 10 subject wise, 10 full length mock test. The question will be according to the latest pattern. And you can also analyze your result, like in which portion you are weak, in which portion you are performing well. So detailed analysis is available on the app after the mock test, so that you can do your analysis according to the section, because I have created section, especially in the full length mock test, I have created section for the every subject. So by that section analysis, like यदि अभी आप लोगों को एक जो full length mock test दिया था मैंने, और यदि आपने उसका analysis किया हो तो आप देखेंगे कि वो आपको chart भी बनाकर दे रहा है, and according to that you do your analysis कि भाई कौन सा subject weak है और कौन सा subject strong है, किस पर अभी आपको थोड़ा सा और मेहनत करना है. Now you can join Telegram channel. Here we will have daily PDF updates and notification of classes are available. Now see, you can download my app from the Play Store, and yes, you can refer my YouTube channel to do the practice of 2023 to 2017 subject wise PYQs, and this Abhyas series is available on YouTube channel. Correct? तो चलिए next question आपका यहाँ पर है. Solve this question. Good morning, everyone. All I'm going to start. ठीक है, गुड मॉर्निंग एवरी वन, गुड मॉर्निंग सृष्टि मैम. 30 seconds फॉर दिस क्वेश्चन. गुड मॉर्निंग.
श्रुति मैम, ऋषु, चलिए दिस इज द फर्स्ट क्वेश्चन ऑफ द सेशन. हेलो एवरीवन, सो हियर आई एम. यस, करेक्ट आंसर आपका है ऑप्शन डी. तो सच काइंड ऑफ रिकरेंस रिलेशन मैच द टेबल इज ऑल्सो पॉसिबल. सो यू शुड नो द रिकरेंस रिलेशन ऑफ ऑल द प्रॉब्लम दैट कैन बी सॉल्व विद द हेल्प ऑफ रिकरेंस रिलेशन. ठीक है, डेरिवेशन का तो टाइम हमारे पास होगा नहीं, सो इट इज ऑप्शन डी. लिख लें आप अपने रिविजन नोट्स में. सॉल्व दिस क्वेश्चन. यस, करेक्ट आंसर. वेरी गुड, वेरी गुड. ठीक है, लेट डब्ल्यू एंड ए एन डिनोट रिस्पेक्टिवली द वर्स्ट केस एंड एवरेज केस ऑफ रन टाइम ऑफ एनी एल्गोरिथम. ठीक है, एनी एल्गोरिथम एग्जीक्यूटेड फॉर द इनपुट एन, देन विच ऑफ द फॉलोइंग इज ऑलवेज ट्रू. ठीक है, ए जो आपका डब्ल्यू एन है वो रिप्रेजेंट कर रहा है आपका वर्स्ट केस एंड ए एन रिप्रेजेंट कर रहा है एवरेज केस. सो वॉट वी विल से कि जो एवरेज केस है, द एवरेज केस इज ऑलवेज बिग ओ ऑफ वर्स्ट केस होता है. ठीक है, क्योंकि वर्स्ट केस, द वैल्यू ऑफ वर्स्ट केस समटाइम या तो ग्रेटर होगी और इट विल बी इक्वल टू द एवरेज केस. तो जब ये ग्रेटर देन इक्वल टू का रिलेशन बनता है तो आप क्या बोलते हो, इट इज बिग ओ ऑफ ओमेगा, बिग ओ ऑफ रिलेशन बनेगा. तो यस, आंसर होगा सी. ठीक है, आंसर होगा सी. नाउ द अमाउंट ऑफ रोम नीडेड टू इम्प्लीमेंट 4-bit मल्टीप्लायर.
द अमाउंट ऑफ रूम, ठीक है, द अमाउंट ऑफ रूम इज नीडेड टू इम्प्लीमेंट 4-bit मल्टीप्लीकेशन. सो 4-bit मल्टीप्लीकेशन की का मीनिंग है इट विल हैव टू टू ऑपरेंड, है ना. इसमें कितने ऑपरेंड होंगे, टू ऑपरेंड होंगे, एंड दोनों ऑपरेंड का साइज क्या होगा, इट विल बी ऑफ, ठीक है, 4-bit, क्योंकि 4-bit मल्टीप्लायर बनाना है. नाउ विद द हेल्प ऑफ 4-bit मल्टीप्लायर हाउ मै सॉरी 4 bits हाउ मेनी नंबर यू कैन जनरेट, है ना, कितने नंबर आप यहाँ पर जनरेट कर सकते हो, एंड द रिजल्ट विल बी स्टोर्ड फाइनली इन 8-bit, है ना, क्योंकि 4 and 4-bit को मल्टीप्लाई करेंगे तो रिजल्ट क्या होगा, 8-bit का एक रिजल्ट जनरेट होगा. सो जब मैं इस कैलकुलेशन को करती हूँ तो यहाँ पर मुझे पता चलता है कि हेयर वी हैव Here we have first of all, ROM cannot be written. तो आपको मतलब predefined size बनाना है, यहाँ पर आपको जो भी information है वो feed कर देनी है. So we must store all the possible combination. Got it? क्योंकि यदि simply हम rewritable memory होती तो हमको हम rewrite कर सकते थे. But here we have ROM memory and which cannot be written, है ना, उसको आप rewrite नहीं कर सकते हैं. So that's why जो भी possible combination है, that is 2 power 4, because 4-bit का आपको multiplier बनाना है, मतलब 4-bit first operand में भी होगा और 4-bit second operand में भी होगा. So to make it we have to store all the combination that can be generate first operand and that can be generate for the second operand. Now their output, corresponding output should also be stored, है ना. So output will be given into the 8 bits. When we will multiply, हमको यहाँ मिलेगा 2048 and 2048 is nothing, it is 2KB, ठीक है, ये आपका हो जाएगा 2K bits. Done. चलिए, रजिस्टर रीनेमिंग इज डन इन पाइपलाइन प्रोसेसर. अभी आपने कल एपी सेट का देखा पेपर, ठीक है, एपी सेट का जो फर्स्ट क्वेश्चन है, जो एपी सेट का फर्स्ट क्वेश्चन है वो वही क्वेश्चन है जो मैंने अभी आपको परसों करवाया था, इन द लास्ट मोस्ट रिपीटेड एमसीक्यूज. काफी क्वेश्चन रिपीट हुए, प्रीवियस ईयर से रिपीट हुए, लेकिन जो फर्स्ट वन है वो इसीलिए मुझे याद रह गया क्योंकि वो मैंने आपको लास्ट सेशन में ही सॉल्व करवाया है. दिस वन रेन वाला जो क्वेश्चन आपको करवाया है. रजिस्टर रीनेमिंग इज रिक्वायर्ड फॉर, ठीक है, इट इज रिक्वायर्ड टू हैंडल द टू काइंड ऑफ प्रॉब्लम और द हजार्ड्स, दैट इज कॉल्ड द राइट आफ्टर रीड हजार्ड एंड राइट आफ्टर राइट हजार्ड. सो दीज टू डिपेंडेंसी कैन बी रिमूव्ड विद द हेल्प ऑफ रजिस्टर रीनेमिंग. सो दैट्स व्हाई करेक्ट आंसर विल बी सी, ठीक है, करेक्ट आंसर आपका क्या होगा, सी होगा. विथ सॉल्व दिस क्वेश्चन. आई विल गिव यू 30 seconds फॉर दिस वन.
सो यस, करेक्ट आंसर विल बी, देखिए मैक्सिमम स्टूडेंट हैज मेड दिस मिस्टेक. दे आर आस्किंग अबाउट, क्वेश्चन को केयरफुली रीड करें, दे आर आस्किंग अबाउट द ट्रांसपोर्ट लेयर एंड यू आर आंसरिंग अबाउट द एप्लीकेशन लेयर प्रोटोकॉल. करेक्ट. सो जिन्होंने भी यहाँ पर SMTP मार्क किया, यू आर आंसरिंग अबाउट द एप्लीकेशन लेयर प्रोटोकॉल दैट इज यूज फॉर द इलेक्ट्रॉनिक मेल. बट क्वेश्चन में पूछा गया ट्रांसपोर्ट लेयर प्रोटोकॉल. इन ट्रांसपोर्ट लेयर वी हैव टू प्रोटोकॉल, TCP एंड UDP प्रोटोकॉल, TCP एंड UDP प्रोटोकॉल. सो फॉर द ईमेल पर्पस है ना, TCP प्रोटोकॉल इज यूज एट द ट्रांसपोर्ट लेयर. सो हेयर इज द समरी, ठीक है, ये आपको समरी है. What are the application? What protocol we are using at application layer? What protocol we are using at transport layer? It is available here. Email, remote terminal access, WAF, file transfer, remote file transfer. So every possible combination is given. ठीक है. तो generally जैसे name resolution आपसे पूछा जाए, so here we use UDP. तो जहां आपको fast work करना है, when you want to take the service. फास्टली है ना, सो उस केस में आप यूज करते हैं UDP. इट डजंट मैटर कि क्या लॉस हो रहा है, बट वी यू वॉन्ट रिस्पॉन्स. बट वैन यू वॉन्ट टू ट्रांसफर द डेटा सिस्टमैटिकली है ना, एक सीक्वेंस में आपको डेटा ट्रांसमिट करना है, सपोज फाइल इज देयर, ईमेल इज देयर, सो इन दैट केस वी शुड यूज द TCP प्रोटोकॉल है ना. स्ट्रीमिंग ऑफ मल्टीमीडिया इट शुड बी लाइव, सो मैक्सिमम केसेस में हम यूज करते हैं UDP प्रोटोकॉल, सो दैट voice and audio video can be delivered simultaneously. For the network management, UDP is used. Routing protocol RIP on at the TCP layer, UDP is used. Got it? So this is very important page. So इसको आप बिल्कुल अपने notes में डालें. Okay? So what protocol they are asking? They are asking about the application layer protocol. They are asking about the application layer protocol. Now solve this question from the compile TOC. Yes, very good. ठीक है. तो here we have which of the following is the problems are decidable problem. ठीक है. Which of the following are decidable problem? Does a given program ever produce an output? Now if L is a context free language, CFL. ठीक है. So the complement of CFL is also CFL. So we know that according to the closure property, CFL is not closed under the complement operation. So the complement of CFL may or may not be CFL. So that's why it is undecidable. ये क्या होगा? Undecidable होगा. Now if L is a regular language, so L complement. Remember, for the regular language, all the property are decidable. So yes, L complement, ये आपका क्या हो जाएगा? Decidable होगा. Now for the L is a recursive, then L complement is also recursive. Yes, it is also decidable. But जो आपको first thing दिया गया है, that is, does a given program ever produce an output or not? है ना? कोई भी program output देगा या नहीं देगा? It may or may not. So ये क्या हो जाएगा? It is undecidable problem. It is undecidable problem. सिंपल क्वेश्चन है. IPV एड्रेसिंग इसको पहले भी कर चुके हैं हम लोग सॉल्व.
क्लास सी में हाउ मैनी नेटवर्क्स आर अलाउड इन हाउ मैनी नेटवर्क्स आर अलाउड इन क्लास सी थर्टी सेकेंड फॉर दिस क्वेश्चन. ट्राई टू ज्वाइन लाइव सेशन फ्रॉम वेनसडे. आई विल कंडक्ट लाइव सेशन एट 12 PM. इवन दो रिकॉर्डिंग्स आर अवेलेबल, यू कैन ऑल्सो वॉच द रिकॉर्डिंग, बट ट्राई टू ज्वाइन लाइव क्लासेस सो दैट यू कैन ऑल्सो आस्क योर डाउट. In IP version 4 for addressing format, the number of network that is allowed under the class C, it is given by यस. वेरी गुड. ठीक है, करेक्ट आंसर आपका क्या होगा? 2 पावर 21. 2 पावर 21. ओके, तो फर्स्ट थ्री ब्लॉक्स आर रिजर्व फॉर नेटवर्किंग. 3 बिट्स आर यूज फॉर द आइडेंटिफिकेशन. सो आउट ऑफ 24 बिट्स वी विल यूज ओनली 21 बिट्स फॉर द नेटवर्किंग. सो टोटल पॉसिबल नेटवर्क आर 2 पावर 21. ये क्वेश्चन लास्ट ईयर ही रिपीट हुआ था. ठीक है, अभी आपका दिसंबर 2023 में सॉल्व करिए. फ्रॉम टुडे वी विल स्टार्ट प्रैक्टिस ऑफ डेटा स्ट्रक्चर. है ना, प्लस स्टूडेंट यदि यहाँ है तो मैम अभी नहीं हुई होगी. ठीक है, थोड़ा टाइम लगेगा. डन. वेरी गुड. विच ऑफ द फॉलोइंग स्ट्रिंग आर द कॉम्बिनेशन ऑफ एनी कॉम्बिनेशन ऑफ ए बी ए ए और बी ए ए. ठीक है, वेरी गुड. सो हेयर यू कैन सी वी हैव ए बी ए बी देन डबल ए बी ए बी ए. सो After B, there should be 2A. Okay. Then again AB. Okay. And A. Possible hai. Now the second one AA and then BA. We have triple BAA should be there. So BA should be there and then A. It is also possible. Now for the third one BAA AA. Okay. Okay hai. Kyunki humare paas combination possible hai. AB then AA AA and B. B should be followed by double A. B should be followed by double A. So it is incorrect. B should be followed by double A, then double A, then AB and A. Okay, this is the valid one. So answer kya ho jayega? 1, 2 and 4.
सॉल्व दिस क्वेश्चन. You have to find out the isomorphic graph. You have to find out the isomorphic graph. यस, देखिए हाउ टू सॉल्व. इन द केस ऑफ आइसोमॉर्फिक ग्राफ आपको सबसे पहले क्या देना है, देखना है नंबर ऑफ वर्टाइसेस शुड बी इक्वल. ठीक है, नंबर ऑफ वर्टाइसेस, नंबर ऑफ एजेस शुड बी इक्वल. पहले तो आप यही चेक कर लीजिए. एंड देन नंबर ऑफ लूप यदि है तो यहाँ पर आप देखिए, फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव नंबर ऑफ वर्टाइसेस 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. In this, we have how many vertices? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Now, the count the edges. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay. And 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay. Count kar lijiye. 1, 2, and 8. So, next ab aap kya dekhenge? Next, you will check the degree of vertices. Degree. सीक्वेंस ऑफ वर्टाइसेस नेक्स्ट आप चेक करते हैं. डिग्री सीक्वेंस ऑफ वर्टाइसेस शुड बी सिमिलर. सो यदि आप यहाँ पर देखते हैं डिग्री सीक्वेंस, ठीक है भाई, याद रखिएगा 8-8 है ना दोनों, 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8. हाँ, डिग्री सीक्वेंस 1, डिग्री सीक्वेंस 1, डिग्री सीक्वेंस 2. यहाँ आपका डिग्री वैल्यू कितना आएगा? 4. डिग्री इज 2, इट इज 2, इट इज 2 एंड दिस वन इज 2. सो बेसिकली यदि मैं डिक्रीमेंटेड ऑर्डर में लिखूं, सो इट विल बी 4, देन वी हैव 2, 2, 2, 5 टाइम, है ना, वी हैव 2, 2, 2, 2 एंड 2, 5 टाइम एंड देन 2 टाइम 1. सो ये आपका डिग्री सीक्वेंस है. सिमिलरली यू कैन वेरीफाई हेयर डिग्री सीक्वेंस आपकी वैलिड है कि नहीं. सो हेयर वी हैव 1, 2, दिस वन इज 4, दिस वन इज 2, दिस वन इज 1, 2, 3. तो ऑब्वियसली एलिमिनेट कर दीजिए, इट कैन नॉट बी वैलिड आंसर. अगेन यहाँ पर आप नंबर ऑफ एजेस एंड वर्टाइसेस काउंट करिए. देन वी हैव डिग्री सीक्वेंस फॉर दिस 1, दिस इज 4, दिस इज 2, दिस इज 2, दिस वन इज 2, दिस वन इज 2 एंड दिस इज ऑल्सो 2 एंड देन 1. सो यस, आई गॉट द सेम डिग्री सीक्वेंस. मतलब दिस इज द आइसोमॉर्फिक. देखिए नंबर ऑफ वर्टाइसेस, नंबर ऑफ एजेस भी काउंट करनी होगी, बट मैंने डायरेक्टली आपको बताया कि व्हेन यू विल काउंट यू विल गेट इक्वल नंबर ऑफ एजेस, इक्वल नंबर ऑफ वर्टाइसेस. सिमिलरली हेयर यू कैन चेक डिग्री सीक्वेंस 3 इज देयर. ठीक है, इसमें आप देख लो, एलिमिनेशन से सॉल्व कर दीजिएगा.
तो व्हाट इज द पॉसिबल डिग्री सीक्वेंस? टू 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 एंड हियर यू हैव फोर, देन टू एंड वन एंड वन. सो काउंट द नंबर ऑफ एजेस, 1 2 3 4 5 6 7 8. तो सिमिलर ही है. एक हाँ, तो यहाँ पर डिफरेंस क्या है कि जब आप यहाँ पर साइकिल देखेंगे, ठीक है, फोर्थ वन, व्हेन वी विल चेक द साइकिल, तो इन दिस साइकिल वी हैव 5 वर्टाइसेस, बट इन दिस साइकिल वी हैव 4 वर्टाइसेस, दैट्स व्हाई इट इज नॉट आइसोमॉर्फिक. ये आपका आइसोमॉर्फिक नहीं होगा, ठीक है. तो आपके पास आइसोमॉर्फिक कौन सा मिलेगा? दिस वन, ठीक है. ये आपका आइसोमॉर्फिक है. सॉल्व दिस क्वेश्चन. कंसीडर द फॉलोइंग ट्रांजेक्शन विद डेटा आइटम पी एंड क्यू इनिशलाइज टू 0. व्हाट अच्छा, टू ऑप्शन नहीं था, सॉरी सॉरी सॉरी, मुझे लगा मैंने बी ही ऑप्शन दिया. वेरी गुड. वाई वाई द आंसर बी, वाई द आंसर बी, ठीक है, करेक्ट आंसर है आपका बी. यू कैन सी रीड दिस ट्रांजेक्शन. वी हैव ट्रांजेक्शन टी वन एंड टी टू. नाउ यू कैन सी रीड पी. यहाँ आप सबसे पहले डेटा आइटम पी को रीड कर रहे हैं, ठीक है. एंड व्हाट दे आर सेइंग कि डेटा आइटम पी एंड क्यू आर इनिशियलाइज टू 0, ओके. एंड इन ट्रांजेक्शन टू यू हैव ऑपरेशन रीड क्यू, ठीक है, रीड क्यू, देन रीड क्यू एंड रीड पी, है ना. अब इफ पी इज 0, देन क्यू को आप इंक्रीमेंट कर देंगे एंड यू विल परफॉर्म राइट ऑपरेशन ऑफ क्यू. इफ क्यू इज 0, देन यू विल परफॉर्म पी प्लस वन एंड देन परफॉर्म राइट ऑफ पी. सो आर नॉन सीरियल इंटरलीविंग ऑफ टी वन एंड टी टू, नॉन लिविंग, नॉन सीरियल, नॉन सीरियल इंटरलीविंग. इंटरलीविंग का मीनिंग है कि वी विल हैव वी कैन टेक द ट्रांजेक्शन, वी कैन टेक द इंस्ट्रक्शन फ्रॉम टी वन, देन वी कैन टेक द इंस्ट्रक्शन फ्रॉम टी टू, देन वी कैन एग्जीक्यूट द इंस्ट्रक्शन फ्रॉम टी वन अगेन एंड सो ऑन. सो इन दिस केस यू कैन सी, है ना, इन दिस क्या केस क्या होगा कि भाई आप सेम सिमिलर डेटा आइटम को कॉन्करेंटली एक्सेस कर रहे हो, है ना. तो देयर विल बी द पॉसिबिलिटी ऑफ कॉन्फ्लिक्ट, है ना. यहाँ पर आपकी कॉन्फ्लिक्ट का पॉसिबिलिटी है. सो दैट्स व्हाई, क्योंकि इन्होंने वर्ड दिया हुआ है वी आर यूजिंग इंटरलीविंग इंस्ट्रक्शंस, सो दैट्स व्हाई इट मे लीड टू कॉन्फ्लिक्ट, एंड दैट्स व्हाई द शेड्यूल दैट इज नॉट कॉन्फ्लिक्ट सीरियलाइजेबल.
है ना, ये आपका कॉन्फ्लिक्ट एलिजिबल शेड्यूल पॉसिबल नहीं हो पाएगा, शेड्यूल दैट इज नॉट कॉन्फ्लिक्ट एलिजिबल। ठीक है, आपको यहाँ जो शेड्यूल मिलेगा एलिजिबल शेड्यूल नहीं मिल सकता बिकॉज इंटरलीविंग इज देयर, है ना, इंटरलीविंग इज देयर। चलिए एक क्वेश्चन और सॉल्व करते हैं। दिस इज द क्वेश्चन, सॉल्व दिस वन। यस, यहाँ क्या आंसर आया? नो साइकिल, नो साइकिल, साइकिल नहीं होती तो फिर क्या होता है? कॉन्फ्लिक्ट इलाइजिबल, और इफ देयर इज नो साइकिल, इफ साइकिल इज देयर देन इट विल बी कॉन्फ्लिक्ट इलाइजिबल, इफ देयर इज नो साइकिल देन इट विल बी कॉन्फ्लिक्ट इलाइजिबल। साइकिल, साइकिल, इसको सॉल्व करिए। नेक्स्ट क्लास आई विल टेक, सॉरी, एट 12 PM ना, नेक्स्ट डे जो आपका होगा वो 12 PM पर लूंगी क्लास। हाँ जी, वेरी गुड, ठीक है, करेक्ट आंसर है ऑप्शन 4। कैसे? ऑप्शन 3, थ्री प्रोसेस P1 P2 P3 शोन इन द टेबल, कंप्लीशन ऑर्डर ऑफ थ्री प्रोसेस अंडर FCFS। सो FCFS में ऑर्डर क्या होता है भाई? जिस ऑर्डर में अराइव हुई है उसी ऑर्डर में ये क्या होंगी? कंप्लीट होंगी। सो ऑब्वियसली ऑप्शन 2 एंड 3 यू कैन एलिमिनेट P1, P2, P3, P1, P2, P3, द कंप्लीशन ऑर्डर फॉर थ्री प्रोसेस अंडर FCFS। सॉल्व नहीं करना था, सिर्फ ये देखना है कि ऑर्डर FCFS है मतलब इट शुड बी P1, P2, P3, P1, P2, P3। तो अल्टीमेटली अब आपको क्या परफॉर्म करना है? अब आपको परफॉर्म करना है राउंड रॉबिन। राउंड रॉबिन के लिए जो टाइम क्वांटम दिया गया है इट इज 2 मिनट। फॉर द राउंड रॉबिन टाइम क्वांटम इज 2 मिनट। सो लेट्स स्टार्ट विद P1 बिकॉज इट इज अराइविंग टाइम 0। सो इट विल एग्जीक्यूट फॉर द 2 टाइम यूनिट्स एंड देन विल लीव द सिस्टम। सो आफ्टर 2 यूनिट द रिमेनिंग बस टाइम इज 3 एंड नेक्स्ट प्रोसेस विल अराइव इन द सिस्टम दैट इज P2। नाउ P2 बस टाइम इज 7 यूनिट। इट विल एग्जीक्यूट फॉर द नेक्स्ट फॉर 2 टाइम क्वांटम एंड द रिमेनिंग बस टाइम विल बी 5 एंड द नेक्स्ट प्रोसेस हैज बीन अराइव एंड इट्स बस टाइम इज 4। सो इट विल गेट शेड्यूल्ड, it will get scheduled, will execute for the 2 time units, next remaining bus time is 2, again P1 will get scheduled and it will execute for the 2 time unit, so remaining bus time is 1, then next process P2 is going to be scheduled and its bus time, remaining bus time is 3 and then again P3 is going to be completed, ठीक है, P3 आपका पहले complete हो रहा है, here we have P3 should be completed first। ये कह रहे हैं कि P1 will execute, 1 will arrive at P2 will arrive at this and P3।
ठीक है, हमारा सीक्वेंस क्या आ रहा है? पी थ्री इज गोइंग टू बी कंप्लीट फर्स्ट, है ना? पी थ्री इज गोइंग टू बी कंप्लीट फर्स्ट। अगेन स्टार्ट 0 पर पी वन है, पी वन विल एग्जीक्यूट फॉर 2 टाइम यूनिट्स। एक मिनट मैं क्रॉस चेक कर लूं। हाँ, चलिए इसमें थोड़ा सा अराइवल टाइम भी कंसीडर करना होगा, ठीक है? एक बार फिर से करती हूँ। सो हेयर वी हैव, है ना, इनिशियली इन द रेडी क्यू, इनिशियली इन द रेडी क्यू वी हैव ओनली वन प्रोसेस, दैट इज पी वन, है ना? इन द प्रोसेस देर विल बी ओनली वन प्रोसेस इन द सिस्टम, दैट विल बी पी वन। सो एट टाइम 0 आई विल शेड्यूल पी वन प्रोसेस, इट विल एग्जीक्यूट फॉर 2 टाइम यूनिट्स एंड टिल देन पी टू विल अराइव इन द सिस्टम, ठीक है? पी टू अराइव हो जाएगा, पी टू विल अराइव एट 1 मिली सेकेंड। सो वेन पी वन विल लीव द सिस्टम, पी वन जब सिस्टम लीव करेगी एट 2 मिली सेकेंड, पी वन विल बी इन द रेडी क्यू एंड पी टू विल गेट शेड्यूल, ठीक है? पी टू आपकी शेड्यूल हो जाएगी एंड हेयर पी टू इज एग्जीक्यूटिंग, हेयर पी टू इज एग्जीक्यूटिंग एंड इन दैट ड्यूरेशन पी थ्री इज अराइविंग हियर, ठीक है? पी थ्री अराइव हो रही है, बट अब देखिए पी टू के बाद कौन सा प्रोसेस शेड्यूल होगा? तो इसका बस टाइम बचा है 3। नाउ पी टू इज अराइव, पी टू इज एग्जीक्यूटेड फॉर द 2 मिली सेकेंड या 2 टाइम यूनिट, सो रिमेनिंग बस टाइम इज 5। नाउ पी थ्री इज गोइंग टू बी शेड्यूल्ड, नो, वाई नॉट? बिकॉज इन द राउंड रॉबिन क्यू जो आपकी क्यू मैनेज हो रही है, पी वन है इज पी वन हैज अराइव्ड इन द क्यू बिफोर पी थ्री, है ना? पी वन पी थ्री के पहले क्यू में आई थी, इसलिए अगेन हम क्या करेंगे, पी वन को ही शेड्यूल करेंगे। सो पी वन इज हेयर, नाउ पी टू इज हेयर, पी टू राउंड रॉबिन मैनर में जाके पीछे यहाँ आएगी। सो नाउ आई हैव पी वन, पी वन विल एग्जीक्यूट फॉर अगेन 2 मिली सेकेंड एंड रिमेनिंग बैच टाइम इज 1। सो पी वन इज गोइंग टू बी कम्प्लीट एट 6 एंड इट विल लीव द सिस्टम। नाउ पी थ्री इज इन द क्यू, यदि मैं इसको एफसीएफएस मैनर में बाहर करूं, सो पी थ्री, पी थ्री विल गेट शेड्यूल दिस टाइम, सो पी थ्री विल गेट शेड्यूल दिस टाइम। एंड देखिए अब पी वन कहाँ है, अब पी वन यहाँ लास्ट में आ जाएगी। अब आप किसको शेड्यूल करोगे, अब आप शेड्यूल करोगे पी थ्री को। सो पी थ्री विल एग्जीक्यूट फॉर 2 मिली सेकेंड, रिमेनिंग बस टाइम इज 2। नाउ इन द क्यू पी थ्री, पी फिर यहाँ लास्ट में एड होगी, देन अगेन इन द क्यू पी टू इज देयर, सो पी टू को शेड्यूल कर देते हैं फॉर द 2 मिली सेकेंड, सो रिमेनिंग बस टाइम इज दिस पी टू, देन पी टू विल बी एडेड हेयर, पी टू लास्ट में एड होगी एंड हेयर यू हैव पी वन। सो पी वन इज गोइंग टू बी कम्प्लीट फॉर द 1 मिली सेकेंड, ठीक है? तो ये 10 पर ये बाहर आई, पी वन शेड्यूल हुई, 1 मिली सेकेंड के बाद कंप्लीशन होगा, ये 0 हो जाएगा। देन पी थ्री इज इन द सिस्टम, तो पी थ्री शेड्यूल होगी फॉर द 2 मिली सेकेंड, 13 पर बाहर, एंड देन फाइनली पी टू इज गोइंग टू बी एग्जीक्यूट। सो करेक्ट सीक्वेंस है पी वन पी थ्री एंड पी टू, गॉट इट? है ना, मैं डायरेक्ट सॉल्व कर दिया था, गेट का क्वेश्चन है, इतने डायरेक्ट सॉल्व नहीं होगा। हाँ, रेडी क्यू के अकॉर्डिंग हमको क्वेश्चन सॉल्व करना होगा। इज इट क्लियर? चलिए तो नेक्स्ट सेशन वेनसडे एट 12 PM।
एनी डाउट और क्वेरी? No, we thank you everyone for your time. Be there on Wednesday, and this week we will have mock test. Okay, this week we will have mock test on unit number 7 and 10. So please revise these two unit. है ना, दोनों ही unit आप revise कर लीजिए. थैंक यू मैम. इसके पीडीएफ के लिए आप यही कोर्स ओपन करिए. मैंने इसका वीडियो दिया ना आपको बनाकर. चलिए मैं बता देती हूँ. स्टोर ओपन करेंगे. स्टोर ओपन करने के बाद आपको स्क्रॉल करना है. जब तक आप इस कोर्स पर नहीं पहुंच जाते, दैट इज प्रैक्टिस सेशन ऑन द कंप्यूटर साइंस. ठीक है, प्रैक्टिस सेशन ऑन कंप्यूटर साइंस मोस्ट रिपीटेड एमसीक्यूज. देन ओपन करिएगा आप कंटेंट. ठीक है, जब आप इस कोर्स पर क्लिक करेंगे, देन ओपन करेंगे कंटेंट. देयर यू विल गेट द पीडीएफ एंड ऑल द रिकॉर्डिंग ऑफ प्रीवियस सेशन. ओके, इट मे बी डिस्प्ले यू द फी ऑफ 200 rupees. डोंट पे दैट अमाउंट. डायरेक्टली यू कैन डाउनलोड द पीडीएफ एंड कैन वॉच द क्लासेस. ओके, थैंक यू एवरीवन.